दोस्तों हमने तो मौज ही कर दिया है। देख सकते हो पानी गर्म करने के लिए कितने सारे वीडियो बनाकर यूट्यूब पर रख दिया है। आप सब जरूर कोनो ट्राई कर सकते हो। बनाना चाहते हो तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। और गाइस चलिए देखते हैं कैसे बनाया जाते हैं।